अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रेसिपी बैंक में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ वो है चिकन वेजिटेबल रोल। रमज़ान के मुनासबत से ये बहुत ही अच्छे रहेंगे क्योंकि इफ्तारी के वक्त हम ख़ास कर समोसे रोल ये खाए जाते हैं, लिहाजा आप इसके असर नोट करें। एक पाव बोनस चिकन में आप हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर और हाफ टी स्पून ही सॉल्ट डालिएगा और आधा कप पानी में इसे बॉईल कर लें और हल्की आंच में इसको पकाएं। जब पानी खुश्क हो जाए तो इसे ठंडा करके इसके रेशे कर लें इस तरह। अब इसमें जाएगी वो है हरी पत्तों की प्याज, तकरीबन 1 प्याली इस तरह बारीक चॉप कर लिएगा। शिमला मिर्च ये भी 1 प्याली जाएगी, इसी तरह बारीक कर लिएगा। और बंद गोभी ये भी मैंने बारीक चॉप कर दी है। तकरीबन दरमियानी एक अदद बारीक काट लिएगा। उसके बाद ऑयल लेइएगा 2 टेबल स्पून। टमाटर जाएंगे इसमें हाफ प्याली, तकरीबन क्यूब्स की शक्ल में काट लिएगा। चाइना सॉल्ट ले लिएगा हाफ टी स्पून, ब्लैक पेपर हाफ टी स्पून और नमक हाफ टी स्पून। सॉस 2 टेबल स्पून, सिरका 2 टेबल स्पून और ये मांडा पट्टियाँ हैं, ये जैसे ये चकोर पट्टियाँ मैंने ली हैं रोल के लिए। छोटे रोल बनेंगे इसके, इसमें फिलिंग करेंगे। ठीक है, अब इसके तरकीब कुछ यूँ है। नाज़रीन, चूल्हा जला के सॉस पैन रखें। जब गर्म हो जाए तो उसमें 2 टेबल स्पून ऑयल डाल दें। जब ये अच्छी तरह हो जाए गर्म, फिर हम इसमें प्याज डालेंगे 2 टेबल स्पून जो बारीक चॉप करी हुई थी हमने। इसको हम हल्के सौते करेंगे, हल्का सा पिंक कलर आ जाए। ठीक है, हाँ बिल्कुल दरमियानी रखनी है ताकि ये जले नहीं, इक्वल रहे इसका रंग कलर। टमाटर डालो, हल्का पिंक कलर आ गया है। अब हम इसमें हाफ प्याली टमाटर डालेंगे जो चॉप करके रखा हुआ डालेंगे। ये हो चुका है, इसका पानी खुश्क हो गया है, ऑयल भी ऊपर आ गया। अब हम इसमें तमाम सब्जियां जो शिमला मिर्च, हरी पत्तों वाली प्याज और बंद गोभी डाली थी, वो तमाम सब्जी हम अब इसमें डाल देंगे। इसको थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे। देखिए ये खुश्क हो गई है, पानी भी इससे थोड़ा तकरीबन खुश्क हो चुका है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। ब्लैक पेपर हाफ टी स्पून जो डालना था हमें डाल दी। नमक हाफ टी स्पून, सिरका 2 टेबल स्पून और जिनको ज़्यादा स्पाइसी चाहिए तो ज़्यादा 1 टेबल स्पून मज़ीद इजाफा कर सकते हैं। 2 टेबल स्पून सोया सॉस, चाइना सॉल्ट तकरीबन हाफ टी स्पून। अब इसको मिक्स कर देंगे। 5 मिनट बाद हम इसको देखें। 5 मिनट बाद ये हो चुका है तकरीबन पानी इसका खुश्क। अब हम इसमें चिकन डाल देंगे बारीक, जो हमने बारीक करके चॉप करेंगे, रेशे कर लिए थे। अब इसको भी मिक्स करेंगे और तकरीबन 8 से 10 मिनट पकाएंगे मीडियम आंच पे। तो देखिए ये बिल्कुल पानी खुश्क हो गया नाज़रीन, देखिए। और इसे ज़्यादा मत पकाइएगा, ये खड़ा खड़ा रहना चाहिए। तमाम सब्जियां खड़ी रहनी चाहिए ताकि अच्छे लगे, रोल खाने में भी मज़ेदार लगे। अब ये तकरीबन हो चुका है, हम चूल्हा बंद करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसके बाद हम फिलिंग करेंगे रोल में। नाज़रीन ये देखें, ये मैंने बना के फ्रिज में रख दिया था ठंडा होने के लिए। तकरीबन ठंडा, बिल्कुल ठंडा हो गया है। ठीक है, अब इसको हम क्या करेंगे,
जिससे हम इसे जॉइन करेंगे। इसे थोड़ा सा हाफ यानी देके 1 टेबल स्पून आटा डाल के इसकी लाई बना लेंगे पतली सी। अब ये मांडा पट्टी है। अब मैं आपको सिखाती हूँ इसमें क्या डालना है। सबसे पहले इसको इसमें डालेंगे, इसको लेके हम क्या करेंगे, इसको यूँ करेंगे, थोड़ा सा हम इसमें लाई लगा देंगे जॉइन करने के लिए। इसको यहाँ से जोड़ेंगे। ठीक है ना जी, ये तकरीबन मैंने इसको पूरा कवर कर लिया है। अब इसको रोल करेंगे। देखिए लिफाफे की तरह हो जाता है एक। देखिए ये हो गया, ये देखिए रोल बन गया। ठीक है, अब ये दूसरा भी इसी तरह हम बनाएंगे। ठीक है, अब इसको इस तरह करेंगे हम, फिर इसमें इस तरह करेंगे, इसको जॉइन कर लेंगे ताकि ये खुले नहीं। इसके बाद थोड़ा सा इसमें लगाएंगे, इसको लगा के हम उसे रोल करते जाएंगे। इसी तरह हम तकरीबन सारे रोल इसी तरह हम बना लेंगे। ठीक है, देखिए इस तरह बनाएंगे सारे रोल। नाज़रीन ये मैंने रोल बना के रख लिए हैं, फिलिंग करके इसे अंडा पट्टियों में कर दिए, बिल्कुल तैयार है। अब इसे हम फ्राई करेंगे, डीप फ्राई करना है। पैन में ऑयल डाल दिया है डीप फ्राई के लिए। अब ये गर्म हो चुका है। अब हम इसमें दरमियाने आंच करके इसमें एक एक करके डालते जाएंगे रोल। जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए इसको आप नहीं डालिएगा। जब गोल्डन ब्राउन हो जाए फिर इसे हम प्लेट में टिश्यू पेपर रख के उसमें निकाल देंगे। देखें ये गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, बिल्कुल तैयार है। अब ये मैं टिश्यू पेपर पे निकाल लूँगी। नाज़रीन ये देखें बिल्कुल तैयार हो गए हैं। ये मैंने रोल निकाल लिए हैं, टिश्यू के ऊपर रख दिए थे, ऑयल सारा इसमें जब्स हो गया, ये बिल्कुल खुश्क हो गया। देखें, और ये चटनी और केचप है, इसके साथ आप इस खाएं, आपको बहुत मज़ेदार लगेंगे। रमज़ान में तो खासकर बहुत ही अच्छे लगते हैं। अच्छा, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।